सेंटर टेबल, टी टेबल, इसके अंदर 51 स्टील के बर्तन, गैस चूल्हा, मिक्सी वगैरह करके 17 आइटम का फुल पैकेज रहता है। मैं आपको हाईलाइट करके दिखाऊंगा, तो आप ये देख सकते हैं 11,000 में 17 स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। हाइड्रोलिक अलमारी में काफ़ी कलर डिजाइन आप चूज कर सकते हैं इस टाइप से। ये आपको अलग अलग डिफरेंट तरह की अलमीरा यहाँ पे मिल जाएंगी। तो दोस्तों ज़्यादा देर वाला पैकेज है, कोई भी आइटम बिना वारंटी का नहीं रहेगा। मैं स्पष्ट कर दूं, कोई भी आइटम बिना वारंटी का नहीं रहेगा। हर आइटम में वारंटी मिलेगी। आप देख पा रहे हैं सील बैग सारे आइटम मिलेंगे। सैमसंग वन फूल अलग तरह की होंगी। ये एसी रखे हुए हैं, वोल्टास का एसी भी आपको मिल जाएगा। इसके बाद में आप मिक्सी की बात करें तो ये 24 मंथ की वारंटी के साथ उपलब्ध रहती है। सोफा सेट की बात करें तो इसमें से सोफा सेट अलग अलग पैकेज में कोई भी आप चूज कर सकते हैं। सेंट्रल टेबल छोटे वाले पैकेज में ये रहती है। हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब? एक बार फिर से आप सबका स्वागत करती हूँ आपके अपने यूट्यूब चैनल अपनी मार्केट में। गाइस, जैसे कि अनलॉक स्टार्ट हो गया है और फिर से हमें वही उस पटरी पर आना है, अपना बिजनेस स्टार्ट करना है। इसीलिए एक बार फिर से मैं आपको लेकर आई हूँ बाबा कम्युनिकेशन हरियाणा में। जैसा कि आप सब जानते हैं कि घर का अगर आपको सामान लेना है पूरा पैकेज में तो आपको यहाँ से मिल जाता है। और आज का मैं हाईलाइटेड पैकेज आपको बताती हूँ। यहाँ पे आपको 40,000 रुपये में 25 आइटम्स यहाँ पर मिल जाएंगे। पूरा आप देख सकते हैं। यहाँ पे आपको फ्रिज मिल जाएगा, वॉशिंग मशीन, कूलर्स, आप सब कुछ देख सकते हैं। सोफा सेट यहाँ पे आपको मिलने वाला है। पूरा डिटेल मैं आपको इस वीडियो में बताने वाली हूँ। सबसे पहले मैं आपको सर से मिलवा देती हूँ। हेलो सर, कैसे हैं आप? बहुत बढ़िया। नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ संदीप अग्रवाल। दुकान का नाम रहेगा बाबा कम्युनिकेशन। दुकान का पूरा पता रहेगा बाबा कम्युनिकेशन, सेक्टर 58, झारसतली, बल्लागढ़, फरीदाबाद, हरियाणा। फ्लाईओवर के नीचे यूनियन बैंक के बगल में। तो दोस्तों, आपके घर में शादी है, ब्याह है, आपको किसी को गिफ्ट देना है, या आपने कोई नया फ्लैट लिया है, या आप कहीं शिफ्ट करने जा रहे हैं, तो दोस्तों हमारे पास में 11,000 रुपये से लेके 1,31,000 रुपये तक के 7 पैकेज रहते हैं। तो दोस्तों, एक नया पैकेज हमने निकाला है जो कि हम 10-12 दिन बाद उसे पब्लिक करेंगे। 40,000 रुपये में 25 आइटम जिसके अंदर रहेंगे। तो इसीलिए मैडम यहाँ पे आज आई हैं और उसकी अपडेट्स के बारे में सारी जानकारी देंगे। तो दोस्तों, 11,000 वाले पैकेज से शुरुआत करते हैं, जिसके अंदर प्लास्टिक की 4 कुर्सियाँ, एक सेंटर टेबल, टी टेबल, जिसके अंदर 51 स्टील के बर्तन, गैस चूल्हा, मिक्सी वगैरह करके 17 आइटम का फुल पैकेज रहता है। मैं आपको हाईलाइट करके दिखाऊंगा, तो आप ये देख सकते हैं 11,000 में 17 स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं, आपको पता चल जाएगा इसके बारे में। अगला पैकेज के बारे में हम बात करेंगे तो ये 35,000 रुपये का मात्र पैकेज है, जिसके अंदर काफ़ी डिफरेंट तरह के आइटम रहेंगे। तो दोस्तों, इसके अंदर फ्रिज आपको मिल जाएगा 185 लीटर का। मैं 35,000 वाले पैकेज की फिलहाल अभी बात कर रहा हूँ, जिसके अंदर आपको फ्रिज मिल जाएगा LG से, वनफूल, वोल्टास और भी कई ब्रांड होती हैं। तो दोस्तों, इसके अंदर आपको फ्रिज मिल जाएगा, डबल बेड मिल जाएगा 6 बाई 7 फुट का, जिसके अंदर खुलने वाला, इसके अंदर स्टोरेज करने का सामान भी रहेगा, जिसकी कॉस्ट ऑफ वैल्यू मात्र 4,500 रुपये की रखी है, डबल बेड की, जिसके अंदर गत्ते का इस्तेमाल कहीं भी नहीं है, या तो वो बोर्ड का या प्लाई का या फिर लकड़ी का बना हुआ है। दोस्तों, इसके बाद में अलमारी 6 बाई 3 फुट की, शीशा लगा हुआ, लकड़ी वाली में, लोहे वाली बिना शीशे की आपको मिल जाएगी। इसके ऊपर बेड के ऊपर 2 गद्दे, बेडशीट, तकिया होंगे कवर, प्लास्टिक की 4 कुर्सियाँ, सेंट्रल टेबल, चूल्हा, मिक्सी, प्रेस करके ऐसे करके 21 आइटम का पैकेज आपको रहेगा। आप हाईलाइट करके से देख सकते हैं, इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। तो दोस्तों, जो हमारा मोस्ट पॉपुलर पैकेज है वो पहले भी था, स्टार्टिंग पैकेज हमारी यहीं से हुई थी। तो दोस्तों, वो 51,000 रुपये का है। ये कोई, सबसे पहली बात बता दूं, ये कोई फ्रॉड फेक कुछ नहीं है। मैडम की काफ़ी वीडियो पहले बनी है। जो लोग नए हैं चैनल पे, वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबा दें, ताकि आपको चैनल के बारे में नई इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। ये 51,000 वाला पैकेज है। कोई भी आइटम बिना वारंटी का नहीं रहेगा। मैं स्पष्ट कर दूं, कोई भी आइटम बिना वारंटी का नहीं रहेगा। हर आइटम में वारंटी मिलेगी। आप देख पा रहे हैं सील पैक सारे आइटम मिलेंगे। सैमसंग, वन फूल, सारा ब्रांड का सील पैक आपको आइटम मिलेगा। कोई भी सील पैक विदाउट वारंटी नहीं मिलेगा। दूसरी बात, अगर आप यूपी पूर्वांचल से हैं या बिहार से हैं तो आपको 10 से 12,000 रुपये में ट्रांसपोर्ट मिल जाएगा। घर बैठे फोन कर सकते हैं। माल हम नहीं भेज पाएंगे, आपको यहाँ आना पड़ेगा, विजिट करना पड़ेगा। किसी के खाते में कोई पैसे 10 पैसे आप एडवांस ना डालें, पहले सामान देखें, समझ में आए तो पैसे दें, माल लेके जाएं। अगर किसी कारण से फ़ोन नहीं मिलता, 2 व्हाट्सअप नंबर दिखाई दे रहे हैं, दोनों नंबर पे हेलो हाय का मैसेज डाल दें, ताकि हम आपको नई जानकारी दे दें। दुकान खुलने का समय सुबह 10 बजे, शाम को 7 बजे रहेगा। ऑनलाइन पेमेंट कर सकते हैं। किसी प्रकार के पैसे का कोई इशू है तो फाइनेंस भी आप करा सकते हैं। दोस्तों, अगली बात चलते हैं 51,000 वाले पैकेज में, जिसके अंदर फ्रिज, LED, कूलर, डबल बेड, अलमारी, सोफा, प्लास्टिक की 4 कुर्सी, सेंट्रल टेबल, 2 गद्दे, बेडशीट, तकिया होंगे कवर, गैस चूल्हा, मिक्सी, प्रेस। इसके बाद में डिनर सेट हो गया, बैठने वाली चौकी होगी, LED स्पीकर हो गया, एक व्हील वाला बैग हो गया। तो ऐसे करके 21 आइटम का फुल पैकेज रहता है। 61,000 वाले पैकेज की बात करें, जिसके अंदर ड्रेसिंग टेबल, सेंट्रल टेबल, वॉशिंग मशीन बढ़ जाती है। अगला पैकेज 81,000 रुपये का है, जिसके अंदर लार्जेस्ट
यानी आइटम की साइज बड़ा हो जाता है। उसके बाद में 1,11,000 वाला पैकेज है जिसके अंदर आपको AC इंक्लूड हो जाता है, माइक्रोवेव ओवन मिल जाता है। तो दोस्तों इसके बाद में अगला पैकेज 1,31,000 रुपए का है जिसके अंदर आपको और भी काफी डिफरेंट आइटम मिल जाते हैं। तो दोस्तों ज्यादा वीडियो को बड़ी ना करते हुए आइटम दिखाते चलते हैं। ये आपको वॉशिंग मशीन मिल जाएगी, सैमसंग है, LG है, वोल्टास है, वनफूल है और लास्ट में TCG। अलग अलग पैकेज के अंदर अलग अलग आइटम होती हैं। आगे चलते हैं फ्रिज पे। सबसे पहले फ्रिज के लिए मैं बता दूं, हमने यहाँ पे नोटिस लगाया हुआ, यह फ्रिज सैंपल के लिए है, आपको फ्रेश मिलेगा। यानी ये जितने भी डिस्प्ले लगी हुई है ये सैंपल के हैं, आपको पीछे से फ्रेश स्टॉक दिया जाएगा। कंपनी सर खुद चूज कर सकते हैं? कंपनी आप कोई भी चूज कर सकते हैं। अलग अलग पैकेज के अंदर अलग अलग आइटम रहती हैं। बिहार का, पूर्वांचल का ट्रांसपोर्ट भाड़ा 10 से 12,000 रुपए रहेगा। पीछे आप कूलर की वैरायटी देख पा रहे हैं, कोई भी कूलर की वैरायटी आप इसमें से ले सकते हैं। ड्रेसिंग टेबल आपको मैं यहाँ से यहाँ तक कोई भी आप इसमें से चूज कर सकते हैं। इसके अलावा आप सोफा सेट की बात करें तो इसमें से सोफा सेट अलग अलग पैकेज में कोई भी आप चूज कर सकते हैं। सेंट्रल टेबल छोटे वाले पैकेज में ये रहती है, बड़े वाले पैकेज में ग्लास वाली रहती है। बेड के डिजाइन देख पा रहे हैं तो हमारे पास में 100 डिजाइन हमेशा उपलब्ध होते हैं। कोई भी डिजाइन आप पसंद करके लेके जा सकते हैं। तो व्हाट्सएप पे सारी फोटोज मिल जाती हैं? बिल्कुल बिल्कुल मिल जाएंगी। इसके बाद में आगे बात करें तो ये वनफूल का है, ये टाटा प्रोडक्ट है, वोल्टास रहेगा। कूलर की वैरायटी, ड्रेसिंग की वैरायटी, ये सब कंपनी से वारंटी मिलती है? बिल्कुल, जो भी आइटम रहेगी ब्रांड की उसको ब्रांड से वारंटी मिलेगी, आपको घर बैठे मिलेगी, कहीं आने जाने की आवश्यकता नहीं है। पीछे आप 24 इंच की LED देख पा रहे हैं, ऊपर आप 32 इंच की LED देख पा रहे हैं। ये आप कंबल वगैरह देख पा रहे हैं। ये बेडशीट के काफी डिफरेंट तरह के डिजाइन रखे हैं, कोई भी पसंद करके आप ले सकते हैं। ये अलग तरह की होंगी। ये AC रखे हुए हैं, वोल्टास का AC भी आपको मिल जाएगा। इसके बाद में आप मिक्सी की बात करें तो ये 24 मंथ की वारंटी के साथ उपलब्ध रहती है। ठीक है, ये भी कंपनी का डोर स्टेप सर्विस मिलेगी आपको घर बैठे कहीं भी आप हैं। अभी जैसे आज की बात करें तो ये जून में जो है शूट हो रहा है और इसकी जो है मैन्युफैक्चरिंग डेट फरवरी 2021 है और ये अभी चल रहा है जून 2021। जो भी माल होगा फ्रेश का होगा। चाहे आयरन की बात करें तो बिना वारंटी का कोई आइटम नहीं रहेगा, 2 ईयर वारंटी रहेगी, यानी बिना वारंटी का कोई भी आइटम नहीं रहेगा। पीछे आप देख पा रहे हैं गद्दे के काफ़ी ज़्यादा स्टॉक लगा हुआ है। ड्रेसिंग मैंने आपको दिखाई चुका हूँ। इसके अलमीरा आपको मिल जाएगी। इस तरह के सोफा सेट आपको 51,000 रुपए के पैकेज में मिल जाएगा। वुडन में आपको मिल जाएगा। बिल्कुल, ऊपर डिजाइन देख पा रहे हैं बैठ के 100 से 125 डिजाइन हमेशा आपके उपलब्ध रहते हैं। ठीक है, अब अलमारी ये आपको लकड़ी वाली अलमीरा रहेगी जिसके अंदर 2 ड्रॉर छोटी, 1 बड़ी ड्रॉर रहेगी। ये इस टाइप से पैक करके आपको सामान मिलेगा। ये लोहे वाली हो गई, ग्लास वाली हो गई। इसके पीछे आप दिखा पाएंगे तो आयरन की होगी 5 डोर में। सही है, सारा अपने आप चूज कर सकते हैं। हाँ जी, अलग अलग पैकेज में अलग अलग चूज कर सकते हैं। इस टाइप से आप काफी गहराई भी होगी इसके। इसके बाद में ये हाइड्रोलिक अलमारी में काफी कलर डिजाइन आप चूज कर सकते हैं इस टाइप से। ये आपको अलग अलग डिफरेंट तरह की अलमीरा यहाँ पे मिल जाएंगी। तो दोस्तों ज़्यादा देर ना करते हुए सारी आइटम दिखा दिए। किसी कारण से कोई आइटम हम दिखाना भूल गए, बताना भूल गए, व्हाट्सएप पे आप जानकारी ले सकते हैं। हमारा फेसबुक पेज बाबा कम्युनिकेशन है, उसको आप फॉलो कर लें ताकि नई नई अपडेट्स मिल जाएं। पीछे आपकी सिलाई मशीन का काफ़ी स्टॉक लगा हुआ है। बाकी कोई भी हमसे जानकारी छूट गई है तो उसके लिए आप हमें फ़ोन कर सकते हैं। 2 नंबर हमारे चालू रहते हैं। कॉलिंग टाइम सुबह 10 बजे, शाम को 7 बजे रहता है। सर जैसे आपने पूरा पैकेज हमें बता दिया किस किस टाइप के आइटम्स हैं, लेकिन अगर फिर भी व्यूअर या कस्टमर को कुछ ऐड कराना है या हटवाना है तो ऐसा हो सकता है? बिल्कुल हो सकता है। जैसे दोस्तों 51 वाला पैकेज है या 35,000 वाला पैकेज है, हमने इसमें कंडीशन ये रखी है कि आपको 21 सामान नहीं चाहिए, 15 सामान चाहिए, 16 चाहिए, 17 चाहिए, तो मैक्सिमम आप 6 सामान कोई भी कम कर सकते हैं, उसके पैसे हम लेस कर देंगे। फिर दूसरी बात ये है, हमारे किसी पैकेज में 24 इंच की LED है और आपको LED चाहिए 32 इंच, तो इसके पैसे लेस करके इसके जितने होंगे वो ऐड हो जाएंगे, ऐड ऑन हो जाएंगे। जैसे फिर अगली बात करें तो हमारे किसी पैकेज में वॉशिंग मशीन वोल्टास है और आपको चाहिए सैमसंग, तो जो भी इसमें डिफरेंस होगा वो हम आपसे ले लेंगे। तो ऐसे करके हर आइटम में इंक्रीज और इन आउट सब हो जाएगा, कस्टमाइजेशन हो जाएगा। आप दुकान में विजिट करें और कोई फ्रॉड कोई फेक ऐसी स्कीम नहीं है, जो भी है सामने है, आप विजिट करके। धन्यवाद।